वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूँ आपका दोस्त और आप देख रहे हैं आपका ही अपना चैनल एस नेटवर्क। गाइस मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज कलर पेंसिल्स। जैसे कि मैंने अपने पुराने वीडियो में आपको स्केच पेंसिल कलर पेन के बारे में आपको बताया है, उसी तरह मैं आपको आज कलर पेंसिल के बारे में बताऊँगा। अभी तक आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बने बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आप हमारे नए वीडियो को देख सकेंगे। तो गाइस ये कलर पेंसिल है डॉम कंपनी का। इसमें 12 कलर्स पेंसिल्स हैं। तो गाइस इसमें लिखा है विथ शार्पनर इनसाइड। इसके अंदर शार्पनर के बारे में दे रखा है और ये इनसाइड दिस पैक पेंसिल एक्सटर्नल भी दे रखा है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर दे रखे हैं। एक्सटर्नल दे रखा है, शार्पनर के बारे में बता रखा है। और इसी गाइस में इसके आपको डिस्क्रिप्शन वगैरह कुछ बताता हूँ। ये कि डोम्स का है ये, और ये 12 कलर पेंसिल सेट्स है। इसमें कुछ बारकोड वगैरह दे रखा है। इसमें सॉफ्ट वुडन फॉर स्मूथ शार्पनिंग, नरम लकड़ी यूज़ करिए शार्पनिंग करने के लिए। और बड़ा ही प्यारा प्रोडक्ट है। इसमें कस्टमर केयर के लिए दे रखा है। मेड इन इंडिया है ये, और ये 25 रुपीज़ का है ऑल टैक्स मिला के। तो गाइस या आप कहीं से भी आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो गाइस इसमें 0 से 3 इयर्स की वार्निंग दे रखी है कि सही बच्चे यूज़ ना करें। तो गाइस मैं इसको आपको ओपन करके बताता हूँ। तो गाइस आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने ये डोम्स कंपनी का पेंसिल यूज़ करा है तो आपको क्या इसमें प्रॉब्लम तो नहीं आई, कैसा लगा, मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि कितना ही प्यारा मुझे इसके अंदर से एक शेड मिला है। ब्लैक कलर के अंदर पूरी पेंसिल रखी हुई है। और गाइस इसके अंदर से मुझे एक शॉर्पनर भी दिख रहा है, जैसे कि आप इसमें दे रखे हैं। और ये पेंसिल का एक कवर दे रखा है और एक शॉर्पनर दे रखा है कि पेंसिल को शॉर्प करने के लिए, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर दे रखे हैं। मुझे इस पैकेट से मिला है। तो गाइस मैं इसका आपको यूज़ भी बताता हूँ कि किस लिए यूज़ में आता है। तो एक मैं ड्राइंग बुक लेता हूँ और ड्राइंग बुक पर मैं एक पेंसिल लगाता हूँ, रेड कलर का यूज़ करता हूँ। जैसे कि मैंने ये लिया और उसे अपना अंदर लगाएंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये मैंने इसके लेंथ इसकी बढ़ा ली है। इसकी कुछ छोटी होती है ये पेंसिल, तो आप उसको लगा कर उसको आप लास्ट तक यूज़ कर सकते हैं। इसका ये बेनिफिट्स है कि जब आपकी पेंसिल इतनी सी हो जाती है तो आप इसे लास्ट में लगा के भी आप लास्ट तक पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके ऊपर मैं कुछ लिखता हूँ। जैसे कि मैंने इस पर डोम्स लिखा। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने इस पेपर डोम्स लिखा है। तो कितना ही प्यारा ये सॉफ्ट चला है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आप मुझे कमेंट करिए और बताइए कि आपको कैसा लगा।